बोलना चाहिए। हमारे क्षेत्र में पूरा जलमग्न हो गया है और आते हुए बहुत कष्ट के साथ और एक पैर रुका ले जा रहा है। ये पानी का साउंड सुन सकते हैं आप, इससे आपको अनुभव होगा कि यहाँ पे कितना करंट है। पकड़े ठीक से। भतीजा खेल के रे भतीजा। हमार फोटो नहीं हो।